जब अर्थ पर पानी नहीं था तो पहली बार बारिश कैसे हुई थी, आइए जानते हैं। इसके लिए हमें समय में 4 बिलियन साल पीछे जाना होगा। जब अर्थ बनना शुरू हुआ था तब इस पर उल्कापिंडों की बारिश होती थी और इन्हीं उल्कापिंडों में क्रिस्टल यानी बर्फ के टुकड़े होते थे और जैसे ही ये अर्थ से टकराकर पिघलते थे तो ये पहाड़ों में इकट्ठा होने लगे और वोल्केनो इरप्शन के कारण ये वाटर वार्स बनकर बादलों में इकट्ठा होने लगे और जब अर्थ ठंडा होने लगा तो ये बारिश होने लगी। लेकिन ये बारिश 1-2 दिन या महीनों वाली नहीं थी, ये बारिश सालों तक चली थी और इसी से हमारे ओशियंस का भी निर्माण हुआ था।